देखो, चाइना में शादी के लिए एक साथ 25 से 30 महिलाएं लड़की देखने जाती हैं। और कपड़े की बात की जाए तो ऊपर का टॉप ब्लैक होता है, नीचे का घाघरा लाल होता है और इधर लड़की के ऊपर मेकअप करके दुल्हन के आकार में सजाकर तैयार किया जाता है ताकि देखते ही महिलाएं पसंद करें। और चाइना की खास बात यह है कि लड़की को पसंद करते ही लड़के के साथ साथ उसके पूरे खानदान को बुलाकर लड़की के कमरे में आए हुए मेहमानों के सामने लड़की इस तरह टिकट वाली गन चलाकर दूल्हे के साथ साथ आए हुए लोगों का टेस्ट लेती है। तब लड़की के माता पिता लड़के के साथ अपनी बेटी को विदा करते हैं।